क्या हम ये वायरल वीडियो की तरह किसी भी चीज का परफ्यूम घर पे बना सकते हैं? देखो वो तो प्रोफेशनल लोग हैं, बट शायद हम भी। स्टेप 1, तो हम ऑरेंज फ्लेवर का परफ्यूम बनाएंगे, जिसके लिए हमें बस ये ऑरेंज पार्ट को निकालना है। कुछ गड़बड़ हुई तो मुझे पता नहीं, सारी रेसिपी तो चैट जीपीटी ने बताई है। स्टेप 2, अब इसे एक कंटेनर में डाल के उसमें कोकोनट ऑयल मिक्स करके इसे सील करना है और एक हफ्ते तक रोज इसे थोड़ा शेक करते रहना है। फिर स्टेप 3, इसे अच्छे से छान के एक दूसरे कंटेनर में ये ऑयल प्लस ये 2 पार्ट का वोडका और थोड़ा पानी ऐड करके फिर से सील करना है, क्योंकि अगले पूरे 2 हफ्ते तक सेम इसे भी शेक करते रहना है। एंड फाइनल लास्ट स्टेप, इसे छान के एक अल्टीमेट परफ्यूम कंटेनर में ऐड करना है, क्योंकि हमारा ओजी नहीं ओपी परफ्यूम रेडी हो चुका है। बस ट्राई करते हैं। एकदम कड़क